बिना नॉलेज का कंप्यूटर बिल्ड कराओगे तो ठका जाओगे भैया। बात तो सही है। पहले तो अपना पर्पस क्लियर कर लो, क्या करने के लिए पीसी बिल्ड करा रहे हो, और फिर यूट्यूब में सर्च करके नॉलेज ले लो, फिर आओ शॉप या ऑनलाइन। खैर ये पीसी तो हमारा वेबसाइट से ऑर्डर आया था। इसमें लगा है Ryzen 5 5600 GT 16GB रैम 500GB SSD B450 मदरबोर्ड और एक पावर सप्लाई। देखो भैया पढ़ाई लिखाई वीडियो एडिटिंग सीखने के लिए ये सब कॉन्फ़िगरेशन बहुत बढ़िया है सस्ता में, और ऐसा में तुम 25 से 30 हजार तक का बजट रखो और टंच कॉन्फ़िगरेशन ले सकते हो, और इसमें गेमिंग भी अच्छा खासा हो जाता है। अब इसमें से कुछ भी पार्ट पुर्जा या सेम पीसी चाहिए तो हमारे वेबसाइट से जाके डायरेक्ट ऑर्डर कर सकते हो। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना।